ये क्या है? अरे वाह, आ गया, ला दी। पहले बता तो सही है क्या? अभी पहले अनबॉक्सिंग करके दिखाता हाँ हूँ। जल्दी कर। हाँ कर रहा हूँ। ये देखिए वायर वाले थे, याद नहीं हमने वायरलेस मंगवाने थे। अच्छा ये वायरलेस आ भी गए। हाँ अभी अनबॉक्सिंग करता हूँ। ये रहा वायरलेस माउस और ये रहा वायरलेस कीबोर्ड। सही है यार, अब वायरलेस होगी ना ज्यादा अच्छे लग रहे हैं। देख इस वाले माउस से गेमिंग सेटअप की वाइब आ रही है। ओहो लाइट तो नहीं है इसमें, गेमिंग माउस कैसे लगेगा? अभी ऑन करता हूँ तब पता चलेगा तेरे को। देख कीबोर्ड में तो लाइट आ गई, देख माउस में भी लाइट आ गई। देख अब सही लग रहा है, वायर थोड़ी कम लग रही है। हाँ अब सही लग रहा है, वायर थोड़ी कम होगी टेबल पे। है ना, मस्त लग रहा है ना। और अब इसमें क्या है ये भी जल्दी बता। ये तो नेक्स्ट वीडियो में पता चलेगा इसमें ठीक क्या है। है, तब तक आप सब्सक्राइब कर लो।